हेलो दोस्तों आज अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वाटर ओवरफ्लो अलार्म की। दोस्तों ये पानी की टंकी में लगाने वाला अलार्म होता है। दोस्तों चलिए देखते हैं इसे कैसे लगाते हैं। दोस्तों ये कुछ इस प्रकार का मिलता है आपको। ये पावर लीड मिलती है जो कि आपको बिजली में लगानी है। और दोस्तों साथ ही साथ दो तार मिलते हैं। ये देखिए दो तार मिलते हैं दोस्तों इसमें। ये दो दो तार होते हैं दोस्तों, ये अलग अलग होने चाहिए, ये आपस में टच नहीं होने चाहिए। और दोस्तों ये आपको टंकी में छोड़ने होते हैं। जितना भी आपको वाटर का लेवल रखना है, यानी कि जितना भी पानी के उस पर रखना है अनुसार, जब भी पानी इस पर लगेगा तो अलार्म बजने लगेगा। तो जहाँ भी आपको अपनी टंकी में जहाँ तक पानी रखना है वहाँ तक इसको तार को और प्लग के द्वारा इसको लटका सकते हो दोस्तों। ये जाते हैं टंकी में और ये लगती है पावर लीड। ये लगती है दोस्तों पावर लीड बिजली में।